क्या आपने कभी किसी फिल्म को बिना आवाज के साथ देखने की कोशिश की है? बाहुबली जैसी फिल्म में अगर सिर्फ किरदारों की आवाज आए और अन्य आवाजें जैसे घोड़ों की चाल, तलवारों की आवाज या फिर बारिश की आवाज ना हो तो क्या तब भी फिल्म उतनी ही रोचक और दिलचस्प रहेगी? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बिना आवाज और साउंड इफेक्ट्स के पर्दे या स्क्रीन पर कोई भी दृश्य अधूरा ही लगेगा। क्योंकि जिस तरह कैमरा लार्जर देन लाइफ होता है, वैसे ही फिल्मों में आवाज भी ऐसी होनी चाहिए जो इस प्रभाव को कायम रखे। और इस काम को बखूबी पूरा करते हैं फॉली आर्टिस्ट। यहाँ पे इधर पत्थर रख यहाँ पे गिरा देना, ऐसे हिला देना। फॉली एक्चुअली जो है, ये नाम इस आर्ट को पड़ा है सर जैक फॉली, जो रेडियो के लिए सबसे पहले ब्रॉडकास्ट के लिए उन्होंने फॉली वगैरह करने की सोची थी, और बाद में वो फिल्मों में भी फॉली देते थे। तो जो ये आर्ट जो है इन्वेंट उन्होंने किया था। फॉली आर्ट का मतलब होता है दैनिक जीवन में इस्तेमाल होने वाली चीजों का प्रयोग करके किसी भी फिल्म, सीरीज या शो के लिए साउंड इफेक्ट बनाना। यह काम शूटिंग खत्म होने के बाद पोस्ट प्रोडक्शन के दौरान किया जाता है। जो कलाकार यह काम करते हैं उन्हें फॉली आर्टिस्ट कहते हैं। ये हमने स्पेशली बनाया है, ये वुडन क्रीक के लिए है। फिल्म इंडस्ट्री के एक मशहूर फॉली आर्टिस्ट करण अर्जुन सिंह बहुत कम उम्र से अलग अलग भाषाओं की फिल्मों के लिए साउंड जस्ट फॉली आर्ट चला रहे हैं। इस पे मारते हैं हम लोग। करण की ख्वाहिश है कि वो लोगों के लिए फॉली पर कोई ट्रेनिंग कोर्स शुरू करें, ताकि फिल्म इंडस्ट्री में काम करने की इच्छा रखने वाले युवाओं को साउंड के क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए सही मार्गदर्शन मिल सके। खोलना बंद करना, सिट की नहीं लगाई, कड़ी खोलना है, नॉकिंग है, तो ये ऐसे है। वैसे ही उस तरफ भी डोर्स हैं। और स्क्रैप तो काफ़ी खरीदना पड़ता है हमको। कभी लैच ख़राब हो तो हम लोग फेंकते नहीं। कुछ भी चीज़ ख़राब होती है तो सब सीधा फॉली स्टूडियो में ले आता है, क्योंकि यहाँ पे उसका यूज़ होता है। यूजुअली जितने फॉली आर्टिस्ट बने हैं ना, ये सारे लोग बेसिकली साउंड से ही कनेक्टेड थे। कोई असिस्टेंट साउंड रिकॉर्डिस्ट था, कोई बूम मैन था, कोई रिकॉर्डिस्ट था, उसके अंदर इंटरेस्ट जागा। फिर इनिशियली कैसे करते हैं तो किसी एक ने बताया, तो दूसरे से सीखा, तीसरे, और कर करके ही लोगों ने सीखा। क्योंकि इसका कोई इंस्टीट्यूशन नहीं है, अभी तक नहीं है, जिसमें आप पर्टिकुलर आपको फॉली कैसे करते हो वो सिखाया जाए। मेरे हिसाब से अगर किसी को एकदम प्रो फॉली आर्टिस्ट बनना है तो उसको कम से कम अपने 3 साल देने होंगे एक अच्छे फॉली आर्टिस्ट को। उसके साथ अगर वो काम करेगा तो शायद जाके वो एक अच्छा फॉली आर्टिस्ट बन सकता है।